देखिए हम सेल्फ टेस्ट लेने जा रहे हैं और इंजन टेस्ट पे जाएगा, तो इसे हम दोनों पॉइंट को आपस में टच कर दिए। इनिशियलाइजेशन मूवमेंट देखिए स्टार्ट हो गया। पेपर अभी देखिए पेपर लिफ्ट हो गया है। पेपर लिफ्ट होकर वो प्रिंट होकर पेपर आउट हो जाता है जी। हेलो फ्रेंड्स, मल्टीटेक इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल में आपको स्वागत है। तो देखिए आज हमारे पास प्रिंटर्स रिपेयरिंग के लिए कुछ प्रिंटर्स आए हुए हैं जो फील्ड से आए हैं। उसमें कुछ इशू भी हो रहे हैं। उस प्रिंटर का सबसे पहले मैं मॉडल नंबर आपको बताने जा रहा हूँ। कैनन का ये प्रिंटर्स है, LBP 2900 प्रिंटर्स है। इसमें जो कार्टेज टोनर कार्टेज यूज होते हैं वो 12 यूज होते हैं, ठीक है। तो देखिए आप इसमें प्रॉब्लम्स क्या आ रहे हैं, प्रॉब्लम्स को हमें सबसे पहले देखना है कि प्रॉब्लम्स क्या आ रहे हैं। तो जब भी हम पावर ऑन कर रहे हैं तो सबसे पहले हमारे पास कोई भी प्रिंटर आता है तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं, उसका स्टेटस चेक करना होता है। पावर ऑन करने के बाद उसको मैकेनिकल मूवमेंट चेक करते हैं। तो देखिए हमने पावर ऑन की है। ऑन करने के दौरान आपको एक इनिशियलाइजेशन मूवमेंट आ रहा है और इसमें स्टकिंग साउंड हो रहा है, जैसे लग रहा है कि इसमें स्लिपिंग साउंड हो रहा है, कोई चीज जाम हो रहा है। तो उस जाम का कंडीशन को हम चेक करेंगे, क्योंकि इसमें आपको जो प्रॉब्लम्स आ रहे हैं इस समय वो या तो फीड गियर असेंबली मोटर का प्रॉब्लम होगा या मोटर फीड गियर असेंबली गियर का प्रॉब्लम होगा। तो उन दोनों में से किसी एक चीज का प्रॉब्लम होगा, या कोई गियर आपको टूट चुके हैं, पिकअप रोलर हो या कोई भी। तो देखते हैं हम स्टेप बाय स्टेप चेक करके कि उसमें प्रॉब्लम्स क्या है। पावर ऑन, और देखिए ये स्टैगिंग साउंड हमारा आ रहा है, इसमें स्लीपिंग साउंड आ रहा है जी। हम इसकी कंडीशन में पावर ऑफ कर देते हैं। पावर ऑन तो हो जा रहा है, इनिशियलाइजेशन मूवमेंट हो रहा है, लेकिन जो हमारे प्रॉपर इनिशियलाइजेशन मूवमेंट होनी चाहिए वो प्रॉपर इनिशियलाइजेशन मूवमेंट कंप्लीट नहीं हो पा रही है और स्लीपिंग साउंड आ रही है, इसमें घिसने की एक साउंड आ रही है, हैवी साउंड निकल रही है इससे। तो हम इसे अब प्रिंटर को स्टेप बाय स्टेप ओपन करके फीड गियर असेंबली या फीड गियर असेंबली मोटर से रिलेटेड जितने भी गियर है सभी गियर को चेक करते हैं और मोटर को चेक करते हैं। अगर मोटर खराब हो तो मोटर को हम पुली को चेंज करेंगे या मोटर को हम इसे रिप्लेस भी कर सकते हैं। तो हम इसे स्टेप बाय स्टेप हम आपको करके दिखाने जा रहे हैं जी। तो देखिए फर्स्ट स्टेप में हमें इसे क्या करना होगा, पावर ऑन था तो इसे पावर ऑफ कर देंगे। पावर ऑफ करने के बाद पावर केबल को हम देखिए बाहर निकाल लिए, और सबसे पहले प्रिंटर को खोलने के लिए आपके पास मैग्नेटिक स्क्रू ड्राइवर होनी चाहिए, जिससे कि आपको खोलने में इजी होगा, स्टेप बनेगा जी। तो देखिए सबसे पहले इसके बैक साइड जो हमारे ये प्रिंटर होते हैं, इसके प्रिंटर के बैक साइड के 2 स्क्रू होते हैं, दोनों स्क्रू को हमें बाहर निकालना होगा। ये जो दोनों साइड के स्क्रू लगे होते हैं, एक स्क्रू यहाँ और दूसरे स्क्रू यहाँ, दोनों साइड के स्क्रू को ओपन करने के बाद इस कवर को, जो इसे लगे हुए टॉप कवर, इसे हम टॉप कवर बोलते हैं, इस टॉप कवर को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद एक लॉक यहां पर लगा होता है, इस लॉक को हम इस साइड में प्रेस करेंगे और इस साइड से इस कवर को भी बाहर निकाल लेते हैं। उसी तरह से इस बैक कवर को भी हम बाहर निकाल लेते हैं और इस लॉक को देखिए फिर यहां पर लॉक लगा हुआ, इस लॉक को हल्का से ऊपर उठा लेते हैं। इस लॉक को पहले अनलॉक करेंगे यहां से, इस पोजीशन से। इस पोजीशन से करने के बाद फिर इस पोजीशन पर आ जाएंगे, यहां पर एक लॉक लगा होता है, इसे भी अनलॉक कर देंगे। देखिए ये ओपन होने लगा। अब इसके बाद में इसके नीचे, जस्ट इसी के नीचे एक लॉक लगे होते हैं, जो लॉक मैं आपको दिखा देता हूं। ये लॉक होता है, इस लॉक को थोड़ा ऐसे धर के इसे नीचे की ओर इसे प्रेस कर देना और इसे बाहर की ओर खींच लेते हैं। अब इसके बाद में जी इस स्क्रू को, इस लॉक को हम अनलॉक कर लेते हैं। और इसके बाद में इस कवर को ओपन कर लेते हैं। फिर इस साइड जो हमारा लेजर यूनिट का कवर होता है, फ्रंट साइड कवर, इसे भी ओपन कर लेते हैं दोनों साइड के लॉक से। फिर एक लॉक यहां पर भी है। ओपन करने के बाद अब इस गियर बॉक्स को, असेंबली को हम ओपन करने जा रहे हैं। गियर बॉक्स असेंबली ओपन करने के लिए आपको क्या करना होगा,
1 2 3 4 5 6, ये जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं सभी स्क्रू को 1 बाय 1 स्टेप बाय स्टेप हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए अब हमने सारे स्क्रू को ओपन कर चुके हैं। यहां पर सारे स्क्रू ओपन करने के बाद इस लॉजिक बोर्ड वाले कवर को हम ओपन कर लेते हैं, बाहर निकाल लेते हैं। और देखिए पूरे गियर बॉक्स आपको सामने दिख रहे होंगे जी। तो अब इसमें सभी गियर को हमें 1 बाय 1 बाहर निकालना होगा और इसे निकालकर हम इसे चीज को दांत को इसे चेक करते हैं कोई गियर ऐसा मिसिंग तो नहीं है। तो ऐसा तो नहीं दिख रहा है। सभी गियर को हमें चेक करना होगा 1 बाय 1। तो देखिए इस बार मोटर का पुली को भी आपको चेक करना होगा कि मोटर के पुली कहीं प्रॉब्लम तो नहीं कर रहा है। तो देखिए इसमें मोटर का पुली में ही इशू है। तो जो इशू क्या है कि मोटर का पुली बिल्कुल घिस चुका है इस समय जी। तो आपको देखिए हम एक नए मोटर भी लेकर आए हैं। अब इस नए मोटर को हम रिप्लेस भी करने जा रहे हैं। दोनों को पुली आपको बाहर निकाल के हम दिखा देते हैं कि कैसे घिसा हुआ है, जिसके कारण आपको स्लिपिंग साउंड आ रहा था। अब मोटर को खोलने के लिए हमें निकालने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि लेजर यूनिट का कवर को बाहर निकालना होगा जी। लेजर यूनिट, जो ये लेजर यूनिट हमारा लगा हुआ है, इस लेजर यूनिट को कवर को हमें पहले बाहर निकालना होगा। इसके लिए लॉक लगे होते हैं। और इसके बाद में इस कवर को इस साइड से, फिर इसी तरह से इस साइड के भी लॉक होते हैं अंदर के साइड में। और दोनों साइड के लॉक को बाहर निकालने के बाद अब हम आ गए इस मोटर के ऊपर। मोटर को निकालने के लिए एक स्क्रू यहां पर लगे हुए हैं मोटर के पास। दूसरे स्क्रू इसके बॉटम साइड में होते हैं। और तो आप इस दोनों मोटर में अंतर भी देख सकते हैं। मैं दिखा दे रहा हूं आपको दोनों मोटर में पुली में अंतर है या नहीं है। एक पुली आप इस मोटर को देखिए और इस मोटर के पुली को देखिए, दोनों में अंतर है। एक घिस चुका है बिल्कुल ही ये पुली घिसा हुआ है। ठीक है, तो घिसा हुआ है उसे हम अलग कर लेते हैं। जो नए ओके मोटर है उस मोटर को हम यहां पर फिट करने जा रहे हैं। और उसी तरीके से हम स्क्रू भी यहां पर टाइट कर देंगे। देखिए हमने मोटर को इसमें एडजस्ट कर दिया, लगा दिया है। इसके बाद पुली को भी मैं घुमा के देख लेता हूं, बिल्कुल ओके घूम रहा है। अब इसके बाद में हम 1 बाय 1 जितने भी इसमें गियर असेंबली लगे हुए थे सभी गियर असेंबली को हम इसमें फिट करने जा रहे हैं जी, जो मोटर के साथ जुड़े होते हैं। और जब भी हम जो गियर को फिट करते हैं तो गियर को एक बार रोटेट करा के भी देख लेते हैं कि प्रॉपर रोटेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है। और ये हमारा टोनर कार्टेज में जाके ड्रम से जाके गियर जुड़ता है। तो इस गियर को हम इस पोजीशन में यहाँ पर लगाएंगे। ये छोटे से गियर है, यहाँ पर कनेक्टिविटी में होगा। फिर ये पॉइंट, ये गियर जो हमारा है यहाँ पर जाके कनेक्टिविटी में जुड़ जाएगा।
और कनेक्टिविटी में करने के बाद इस बॉक्स को, जो बॉक्स हमने पहले ओपन किए थे, इस बॉक्स को फिर से हम यहाँ पर एडजस्ट करने जा रहे हैं। तो देखिए हमने सारे कनेक्टिविटी में कर दिया है और इस केबल को भी लॉजिक कार्ड का भी केबल को हमने कनेक्टिविटी में कर दिया है। अब इसे हम पावर ऑन करके भी दिखाने जा रहे हैं, क्या अभी भी स्लीपिंग साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो थोड़ी सी आप वेट कर लीजिए, हम इस कवर को लगा देते हैं। इस कवर को लगाने के बाद हम इसे पावर ऑन करके भी चेक करेंगे जी। अब देखिए हम इस प्रिंटर में पावर ऑन कर रहे हैं। पावर ऑन करने के बाद हम चेक करेंगे कि क्या इनिशियलाइजेशन मूवमेंट प्रॉपर हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। तो देखिए इस समय इनिशियलाइजेशन मूवमेंट प्रॉपर हो रहा है, आप किसी भी तरह के स्ट्रकिंग साउंड इसमें अवेलेबल नहीं हुआ है जी। फिर इसके बाद में हम दोबारा करके देखते हैं, टॉप कवर को ओपन करके और क्लोज करके, क्या इसका इनिशियलाइजेशन मूवमेंट हो रहा है या नहीं। देखिए ये प्रॉपर इनिशियलाइजेशन मूवमेंट हो रहा है। अब इसे हम सेल्फ टेस्ट ले रहे हैं, जिससे कहते हैं इंजन टेस्ट। हम इंजन टेस्ट करने के लिए पहले हम पेपर ट्रे में पेपर को इंसर्ट कर दे रहे हैं यहाँ पर, और इंजन टेस्ट करने के लिए अब दो पिनों को हम आपस में शॉर्ट करेंगे यहाँ पर। अब देखिए हम सेल्फ टेस्ट लेने जा रहे हैं और इंजन टेस्ट पे जाएगा, तो इसे हम दोनों पॉइंट को आपस में टच कर दिए। इनिशियलाइजेशन मूवमेंट देखिए स्टार्ट हो गया। पेपर अभी देखिए पेपर लिफ्ट हो गया है, पेपर लिफ्ट होकर वो प्रिंट होकर पेपर आउट हो जाता है जी। तो देखिए अभी हमने आपको प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाया कि उसमें क्या प्रॉब्लम था। मैंने आपको मोटर भी दिखाया कि इस मोटर में क्या है, इसकी जो पुली होती है पुली घिस चुकी है, जिसके कारण स्ट्रकिंग साउंड हो रहा था। और इसके बाद में हमने मोटर को रिप्लेस कर दिया है। रिप्लेस करने के बाद मोटर का जो स्ट्रकिंग साउंड हो रहा था, वो स्ट्रकिंग साउंड आना बंद हो चुका है। और पेपर भी मैंने लिफ्ट करा के आपको दिखाया कि पेपर देखिए लिफ्ट हो रहा है या नहीं। तो इससे मैंने पता चला कि जो स्ट्रकिंग साउंड आते हैं किस जगह का आता है। मैंने आपको बताया था या तो फीड गियर असेंबली मोटर का प्रॉब्लम होगा या फीड गियर असेंबली का केवल प्रॉब्लम होगा। उनमें कोई एक गियर मिसिंग होगा या गियर का तीस जो होते हैं तीस कट जाते हैं, जिसके कारण भी वो स्लीपिंग साउंड अवेलेबल होता है। या कभी कभी क्या होता है कि कुछ पेन या कोई हार्ड चीज आपको पेपर ट्रे के पास जाके अंदर फंस जाता है, जहां पर पिकअप नहीं हो पाता है, उससे भी होता है। तो हमने सारी चीज प्रॉब्लम को चेक किया था, जिसमें हमें सबसे पहले मिला कि मोटर का प्रॉब्लम मिला कि मोटर का पुली ही आपको घिसा हुआ था। इस कंडीशन में हमने मोटर को रिप्लेस कर दिया और ये प्रॉब्लम सोल्व हो गया जी। तो इसी तरीके से हम किसी भी प्रॉब्लम्स को लाइव प्रैक्टिकल करके हम दिखाते हैं, ठीक है। अपने चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर जो मल्टीटेक का चैनल है, उस चैनल पर हम लाइव दिखाते हैं प्रैक्टिकली जो आपने सामने देखे हैं। थैंक यू, धन्यवाद।